आज हम बात करेंगे कफ सिरप। हाँ, कफ सिरप। जो कफ सिरप आपको अक्सर यूज करना पड़ता है, जो आपको अक्सर सर्दियों में जब आपके नाक बंद होते हैं तब आप उन कफ सिरपों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन दोस्तों, कफ सिरप का इस्तेमाल अब दवाओं के लिए नहीं, नशे के लिए होता है, और वो नशा जो जानलेवा होता है। अभी आपने कुछ दिन पहले ही कुछ मासूम बच्चों के चीख पुकार सुनी रही होगी, और उन मासूम बच्चों को दम तोड़ते आपने देखा था। वो था घटना मध्य प्रदेश राजस्थान का, जहां पर दोस्तों कुछ नशीले दवाइयों के कारोबार करने वाले उन राक्षसों के, उन दैत्यों के साम्राज्य को आज हम चुनौती देने वाले हैं। उनकी